After two child deaths in Rajasthan and Madhya Pradesh, Chhindwara district has now been shaken by the deaths of 9 children in just over a fortnight due to kidney failure. And these cases of organ failures have been linked to the consumption of allegedly contaminated cough syrup. This is really very unfortunate. 12 बच्चों की कफ सिरप पीने के बाद मौत होना। भाई अब इसमें दोषी कौन है? वो डॉक्टर की जिसने प्रिस्क्राइब करी, या वो फार्मा कंपनी जिसकी वो दवाई थी, या हमारी सरकार जिसने टाइमली इंस्पेक्शन नहीं करवाए? दोषी कोई भी हो सकता है, बट उन 12 बच्चों का क्या? उनकी लाइफ तो वापस नहीं आएगी, राइट? सो एज अ डॉक्टर आई वांट टू गिव यू 3 एडवाइस इफ़ यू आर अ पेरेंट टू अ टॉडलर, और किसी भी एज ग्रुप के बच्चों के अगर आप पेरेंट हैं। पहला, कोई भी अगर आप कफ सिरप लें तो प्लीज़ अच्छे ब्रांड का लीजिए। दूसरा, उसकी एक्सपायरी ज़रूर चेक कर लीजिए, क्योंकि एक बार अगर वो एक्सपायर हो गया तो वो बिल्कुल जहर के जैसे काम करेगा। और तीसरा, ये ओवर द काउंटर मेडिसिन, केमिस्ट के पास जाके मेडिसिन लेने की आदत ख़त्म करिए। प्लीज़ डॉक्टर से कंसल्ट करिए और उसके बाद ही कोई मेडिसिन दीजिए अपने बच्चों को।